हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं बाइक सर्विस के लिए जा रहा हूँ। नहीं, सर्विस तो मैंने कर लिया है, लेकिन सर्विस के बाद ना एक दो दिन के बाद कुछ आवाज़ सा आ रहा है पीछे वाले ब्रेक से ना। तो मैं वो दिखाने के लिए जा रहा हूँ, क्योंकि मैंने कल पूछा था रॉयल इनफील्ड के सर्विस सेंटर से ना। तो उन्होंने बोला सुबह मॉर्निंग में आ जाना, क्योंकि शाम को दिन में कल मैं जब किया था ना तो बहुत ज़्यादा भीड़ था, तो टाइम लग जाएगा बोला था। तो मैंने बोला कि हाँ कल आ जाऊँगा बोला। तो मैं वो दिखाने जा रहा हूँ। अभी 9 बजे आसपास है सुबह का, तो अभी मैं जा रहा हूँ। तो देख सकते हैं ये है मेरा बाइक। नंबर प्लेट भी मिल गया है बाइक को। अभी 2 डेढ़ हफ्ता ही हुआ है, 2.5 वीक जैसा है ना। तो मेरा ये वाला टॉप मॉडल वाला है, स्टील ब्लैक। यहाँ से आवाज़ आ रहा है ना, ये वाला पीछे वाला ब्रेक है ना, यहाँ से दबाता है जो पाँव से रेयर पे, उसमें से आवाज़ आ रहा है। तो मैं वो दिखाने जा रहा हूँ अभी है ना। और मेरा हिंदी थोड़ा मतलब कि इतना अच्छा भी नहीं है, तो प्लीज़ उसके लिए माफ़ी मांगता हूँ। कोशिश कर रहा हूँ मैं अभी है ना, क्योंकि ब्लॉग भी नया है अभी। फिर हिंदी में भी थोड़ा मतलब बोलने में थोड़ा थोड़ा दिक्कत आ रहा है ना, इसलिए धीरे धीरे तो इससे बेटर हो जाएगा। सो ब्लॉग में बने रहिए। तो आप मैं दिखाता हूँ। आप देख सकते हो मैं अभी पहुँच गया हूँ रॉयल इनफील्ड का शोरूम में है ना। तो अभी मैंने सर्विस करने के लिए दे रखा है, बहुत लंबा लाइन है, अभी चेक कर रहा है तो थोड़ा टाइम लगेगा। बहुत सारा बाइक अभी सर्विस में खड़ा हुआ है ना, तो टाइम लग रहा है अभी। अभी मैं सर्विस के लिए थोड़ा टाइम लगेगा बोला ना, वो चेकिंग के लिए पूरा वो खोल के चेक करेगा पूरा। तो 3rd फ्लोर पे वेट करने के लिए पूरा थोड़ा टाइम लगेगा ना। तो मैं अभी 3rd फ्लोर में जा रहा हूँ, लिफ्ट में ना। अभी मैं 3rd फ्लोर में पहुँच गया हूँ। यहाँ से कस्टमर का वो है, वेटिंग एरिया है ना। तो यहाँ पर अभी बाइक सब यहाँ पर सर्विस हो रहा है ना। उसका टेस्ट के लिए लेके गया हूँ, चला के देखा हूँ। साढ़े 12 बज चुका है। तो अभी सुबह से आ रखा हूँ मैं ना, 9 साढ़े 9 बजे इतना आया था। तो अभी तक भी वेट कर रहा हूँ, अभी तक भी नहीं हुआ बाइक है ना। तो अभी बोर हो गया अब वेट करते करते। अब एक बार हो जाए बस सर्विस, तो घर निकल जाऊँगा। तो अभी मैं ऊपर से अभी थोड़ा मतलब कि बाहर की तरफ आया हूँ, थोड़ा हवा खाने है ना। तो ऐसा व्यू ऐसा है। अभी मैं थर्ड फ्लोर पे हूँ, 3rd फ्लोर। यहाँ पर बाहर में है ना बालकोनी है, यहाँ से सर्विस सेंटर के अंदर घुसने का है डोर। फिर अभी मैं यहाँ पर खड़ा हूँ। सुबह से वेट रखो, अब जाके मेरा नंबर लगा है ना। तो अभी पीछे वाला ब्रेक में जस्ट अभी वो मैकेनिक वाला चेक कर रहा है, तो अभी थोड़ा टाइम और लगेगा पूरा। अभी मेरा
पीछे वाला ब्रेक का साउंड का इशू है ना, वो तो अभी बन गया। मैं सर्विस सेंटर से अपनी घर की तरफ निकल रहा हूँ। हाँ तो गाइस आज का व्लॉग कितना ही है। अब मैं घर में पहुँच गया हूँ, तो अभी रेस्ट करूँगा थोड़ा देर में ना। तो बाय गाइस।